ବିଭାଗ ଓ ରେଳ ସୁରକ୍ଷା ବଳର ମିଳିତ ସହଯୋଗରେ ଚଢ଼ାଉରେ ଗଞ୍ଜେଇ ଜବତ। ସେକ୍ଟର 16 ଅଞ୍ଚଳରେ ସ୍ୱଚ୍ଛତା ସ୍ୱାଭିମାନ ଅନ୍ତର୍ଗତ ସ୍ୱଚ୍ଛତା ସମ୍ପର୍କିତ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ। ବନ୍ଧମୁଣ୍ଡା ଡିଜେଲ କଲୋନୀର ଜଗନ୍ନାଥ ମନ୍ଦିର ପରିସରରେ ଶନି ମହାଯଜ୍ଞ ଆୟୋଜିତ। ରାଉରକେଲା ଟ୍ରାଫିକ୍ ଗେଟ୍ ନିକଟରେ ଥିବା ପାର୍କିଂରେ ଥିବା କାର୍ ଜାଳିଦେଲେ ଦୁର୍ବୃତ୍ତ। ଗରିମା ପରିବାର ଓ ଉତ୍କଳ ଦିବସ ଆସନ୍ତା April 2। ଜନନାଟ୍ୟ ମଞ୍ଚର ବିଶ୍ୱ ନାଟ୍ୟ ଦିବସ ପାଳନ। ଯାତ୍ରୀବାହୀ ବସ୍ ଦୁର୍ଘଟଣାରେ ଚିକିତ୍ସିତଙ୍କୁ ହସ୍ପିଟାଲରେ ଭେଟିଲେ ସାଂସଦ ଜୁଏଲ ଓରାମ। ସମ୍ପର୍କ ପକ୍ଷରୁ ବିଶ୍ୱ ନାଟ୍ୟ ମହୋତ୍ସବ ଉପଲକ୍ଷେ ଆଲୋଚନାଚକ୍ର ଓ ଶୋଭାଯାତ୍ରା ଆୟୋଜିତ। ସମ୍ପର୍କ ପକ୍ଷରୁ ଆୟୋଜିତ ଜାତୀୟ ନାଟ୍ୟ ମହୋତ୍ସବ ଉଦ୍ଯାପିତ। ନିଖିଳ ଭାରତ ବଙ୍ଗ ସାହିତ୍ୟ ସମ୍ମେଳନର ରାଉରକେଲା ଶାଖାର ମାସିକିଆ ଅଧିବେଶନ ଆୟୋଜିତ। ଆର୍ଏସ୍ପି ପକ୍ଷରୁ ସ୍ୱଚ୍ଛତା ପକ୍ଷ ପାଳନ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଅନ୍ତର୍ଗତ ପଥପ୍ରାନ୍ତ ନାଟକ ପ୍ରଦର୍ଶିତ। ରାଉରକେଲା ଅବକାରୀ ବିଭାଗ ଓ ରେଳ ସୁରକ୍ଷା ବଳର ମିଳିତ ସହଯୋଗରେ ଚଢ଼ାଉରେ ଗଞ୍ଜେଇ ଜବତ କରାଯାଇଛି। ସୂଚନା ମୁତାବକ ରାଉରକେଲା ରେଳ ଷ୍ଟେସନ ନିକଟରୁ ଜଣେ ଯୁବକଙ୍କ ନିକଟରୁ 26 କିଲୋଗ୍ରାମ 330 ଗ୍ରାମ ଗଞ୍ଜେଇ ସହିତ ତାକୁ ଗିରଫ କରାଯାଇଛି। ଜବତ ଗଞ୍ଜେଇର ଆନୁମାନିକ ମୂଲ୍ୟ ପ୍ରାୟ 2,45,000 ଟଙ୍କା ହେବ। ଅଭିଯୁକ୍ତକୁ କୋର୍ଟ ଚାଲାଣ କରାଯାଇଛି। ଗିରଫ ହୋଇଥିବା ଅଭିଯୁକ୍ତ ହେଉଛି କନ୍ଧମାଳ ଅଞ୍ଚଳର ଦୀପକ ଖଣ୍ଡଗିରି। ଅବକାରୀ ବିଭାଗର ଅଧୀକ୍ଷକ ଆସିଫ ଅଲିଙ୍କ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ପରେ ଅବକାରୀ ବିଭାଗର ଥାନା ଅଧିକାରୀ ସ୍ନେହଲତା ନାୟକ ଓ ସବ୍ଇନ୍ସପେକ୍ଟର ଶ୍ରୀଧର ମହାନ୍ତିଙ୍କ ନେତୃତ୍ୱରେ ହୋଇଥିବା ଏହି ଚଢ଼ାଉରେ ଏଏସ୍ଆଇ ସୁନିତାଙ୍କ ସମେତ ଅନ୍ୟମାନେ ସାମିଲ ହୋଇଥିଲେ। ମୋ ନାଁ ଶ୍ରୀଧର ମହାନ୍ତି, ସବ୍ଇନ୍ସପେକ୍ଟର ଅଫ୍ ଏକ୍ସାଇଜ୍, ମୋବାଇଲ୍ ୟୁନିଟ୍, ରାଉରକେଲା। ଆମେ ଆଜି ରେଲୱେ ଷ୍ଟେସନ ପାଖରୁ ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତି ଗଞ୍ଜେଇ ନେଇକି ଯାଉଥିବା ଅବସ୍ଥାରେ ତାକୁ ଅଟକିଲୁ। ତା'ପରୁ 24 କେଜି 330 ଗ୍ରାମ ଗଞ୍ଜେଇ ଯିବ। ଗଞ୍ଜେଇ 2,45,000 ହେବ। ତା ନାଁ ହେଉଛି ଦୀପକ ଖଣ୍ଡଗିରି। ତା ଘର କନ୍ଧମାଳ। କନ୍ଧମାଳ ସେ ଆସୁଛି, ବସ୍ରେ ଆସୁଛି। ବସ୍ରେ ଆସିକି ଏଠି ରହିକି ଆଗକୁ ଯାଉଛି। ରାଉରକେଲା ସହରର ମଲ୍ଲିକ ବସ୍ତି ଓ ସେକ୍ଟର 16ର ଡି ବ୍ଲକର ଘର ନମ୍ବର 1-32 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଥିବା ରାସ୍ତାରେ ସ୍ୱଚ୍ଛତା ସ୍ୱାଭିମାନ ଅନ୍ତର୍ଗତ ସ୍ୱଚ୍ଛତା ସମ୍ପର୍କିତ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆୟୋଜିତ ହୋଇଯାଇଛି। ନିକଟବର୍ତ୍ତୀ ଅଞ୍ଚଳରେ ରହୁଥିବା ସସ୍ମିତା ମଣ୍ଡଳଙ୍କ ନେତୃତ୍ୱରେ ହୋଇଥିବା ଏହି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ମାଧ୍ୟମରେ ସମସ୍ତେ ନିଜ ନିଜ ଅଞ୍ଚଳକୁ ସଫା ରଖିବା ପାଇଁ ବାର୍ତ୍ତା ଦିଆଯିବା ସହ ଡି ବ୍ଲକର ଘର ନମ୍ବର 1-32 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଥିବା ରାସ୍ତାକୁ ସଫା କରାଯାଇଥିଲା। ଏ ଅଞ୍ଚଳରେ ଡଷ୍ଟବିନ୍ ନଥିବାରୁ ଆର୍ଏସ୍ପି କର୍ତ୍ତୃପକ୍ଷ ଏ ଅଞ୍ଚଳରେ ଯଥାଶୀଘ୍ର ଏକ ଡଷ୍ଟବିନ୍ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରିବା ପାଇଁ ଏହି ଅବସରରେ ଅନୁରୋଧ କରାଯାଇଥିଲା। ନମସ୍କାର, ମୁଁ ସସ୍ମିତା ମଣ୍ଡଳ କହୁଛି। ସେକ୍ଟର 15 ଡି ବ୍ଲକ ଏରୁ 1-32 ଯାଏଁ ମାନେ ଏତେ କଚଡ଼ା ହେଇଛି, ପୁରା ଅଳିଆ ଆବର୍ଜନା ପୁରା ଭରି ହେଇଯାଇଛି। ମାନେ ଆର୍ଏସ୍ପି ତରଫରୁ ନାଳି ବନା ହେଇଛି, ଡ୍ରେନ୍ ବନା ହେଇଛି, ପୁଣି ପବ୍ଲିକ ପୁରା ସେଠି ଅଳିଆ ଆବର୍ଜନା ପକାଉଛନ୍ତି, ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ ସବୁ। ଏଠି ଯଦି କିଛି ବି ମାନେ ଡଷ୍ଟବିନ୍ ମାନେ ଆରେଞ୍ଜ କରାଯାଆନ୍ତା ତ ମାନେ ଲୋକମାନେ ସେଠି ସବୁ ଇଏ କରନ୍ତେ ତ ଭଲ ସୁବିଧା ହୁଅନ୍ତା। ଆଉ ଆର୍ଏସ୍ପିଙ୍କର ଯେଉଁ 1,00,000 ଟଙ୍କା ଏଠି ଯେଉଁ ଡ୍ରେନ୍ ବନେଇକି ଯେଉଁ ମାନେ ଇଏ ହେଉଛି ସବୁ, କୌଣସି ମାନେ ଇଏ ହେଉନି, ମାନେ ବୃଥାରେ ଯାଉଛି। ଆଉ ରାଉରକେଲା ସହରର ବନ୍ଧମୁଣ୍ଡା ଡିଜେଲ କଲୋନୀ ସ୍ଥିତ ଜଗନ୍ନାଥ ମନ୍ଦିର ପରିସରରେ ଥିବା ଶନିଦେବଙ୍କ ମନ୍ଦିର ପରିସରରେ ଶନି ମହାଯଜ୍ଞ ଆୟୋଜିତ ହୋଇଯାଇଛି। ଏହା ପୂର୍ବରୁ ଏକ କଳସ ଯାତ୍ରା ଆୟୋଜିତ ହୋଇଥିଲା। ଏଥିରେ ମହିଳାମାନେ ଯୋଗଦେଇ ପାନପୋଷରୁ ଜଳ ଗ୍ରହଣ କରି ଆସିଥିଲେ। ମନ୍ଦିରର ପୂଜକ ପୀତବାସ ଶତପଥୀଙ୍କ ସୂଚନା ମୁତାବକ ଶନି ମନ୍ଦିର ନିକଟରେ ଦେବୀ ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କ ମୂର୍ତ୍ତି ସ୍ଥାପନ କରାଯିବ। ଏଥିପାଇଁ ରୀତିନୀତି ମୁତାବକ ଆବଶ୍ୟକ ପୂଜାର୍ଚ୍ଚନା କରାଯିବ। 30 ତାରିଖ ପବିତ୍ର ରାମନବମୀ ଉପଲକ୍ଷେ ପ୍ରତିମାର ପ୍ରାଣ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରାଯିବା ସହ ସାମୂହିକ ପ୍ରସାଦ ସେବନ କରାଯିବ। ଶ୍ରବଣ କୁମାର ପାତ୍ରଙ୍କ ନେତୃତ୍ୱରେ ସମସ୍ତ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆୟୋଜିତ ହେଉଛି। ଏଥିରେ ଭାଗୀରଥୀ ରାଉତ, ଏସି ପାଲ, ଏସ୍ ମୁଦୁଲି, ଅନିତା ମାହାତ, ନିରୁପମା ବେହେରା ପ୍ରମୁଖ ସହଯୋଗ କରୁଛନ୍ତି। ସୋନା ଦିଲୋଙ୍କୁ କରିବ ଲାତା ହେ। सोना ही पीढ़ियों को जोड़ता है।
सोना ही नए रिश्तों को समेटता है। सोना ही रिश्तों के धागे को मजबूत करता है। सोना रिश्तों को जोड़ता है। सोना ही लम्हों को रोशन करता है। ज्वेलर्स ऑफ जनरेशन, जय हिंद ज्वेलर्स राउरकेला। इस्पात सहरर ट्राफिक गेट निकटरे थिबा सेंसरी पार्क सम्मुख पार्किंग रे थिबा एक कार रे केहि दुर्बृत्त निया लगाई देछंती। गत राति प्राय 2 समय रे एही घटना घटिछि। निया लागिबा संपर्क रे अग्निशम विभागर कर्मचारी मैंने पहुँची अग्नि को नियंत्रण करिबा पूर्वरु कारटी संपूर्ण जळि जाइथिला। एही नियारे पार्किंग रे थिबा अन्य गाड़ी गुड़िकर किछि क्षति होइ नाही। प्लांटसेट पुलिस ज्वलंता कार को जबत करी घटनार तदंत चलाइछि। अन्यपटे अर्थ देई पार्किंग रे रखिथिबा कारटीर जळाजिबाकु नै आलोचना आरंभ होइछि। उत्कल सांस्कृतिक परिषदर गरिमा परिवार तरफरु पंचम उत्कल दिवस पालन आसंता एप्रिल 2 तारीख दिन संध्या 6 स्थानीय सिविक सेंटर ठारे पालन करा जीवो बोली सेक्टर 2 साहनाई मंडप ठारे आयोजित सांबादिक सम्मेलनी रे सूचना प्रदान करा जायछि। ए कार्यक्रम रे बहु संख्या रे जोग देबा पई अनुष्ठान तरफरु अनुरोध करा जायछि। नमस्कार, मु मोनालिसा गौड़ा, गरिमा परिवारर जने सदस्य। आपण माने जानिछंती जे एप्रिल 2 तारीख रे हमरो गरिमा परिवार उत्कल दिवस पालन करिबाकु जाउछि। आमर कार्यक्रम जो रखा जाइछि आमर कला संस्कृति परंपरा को आधारित करके ही रखा जाइछि। जेंति कि आपण माने जानिथिबे जे एबे आमर राउरकेला बा सुंदरगढ़ एरिया क्रीडा प्रतियोगिता रे बहुत आगक बढ़िछि। तेणु क्रीडा प्रतियोगिता को आमे एथर बहुत फोकस करिछु। जेंति कि आमे रखिछु आमर ओडिसा रो समस्त महिला क्रीडाबित मानंकु आपण मानंक आगरे उपस्थापना करिबु। पूरी साड़ी मध्य गोटे मॉडलिंग टाइप रे आमे रखिछु गोटे कार्यक्रम। ता सहित रखिछु आमर ओडिसी डांस एवं ता सहित विभिन्न प्रकार रो भजन गीत एवं ता सहित टाइकोंडो रखिछु। एमिति अनेक कार्यक्रम रखिछु। ओ आमर जो मुख्य अतिथि आसुछंती आपण माने जानिथिबे डॉक्टर इति सामन जे कि आमर कार्यक्रम रे आसुछंती। तेणु समस्त को अनुरोध करिबु आम परिवार रो सदस्य माने जे आपण माने आसंतु आमर कार्यक्रम को देखंतु एवं आमको उत्साहित करंतु। मो ना होची ममता नायक, मु गोटे आमर गरिमा परिवार जने सदस्य। आमर ए वर्ष जो थीम अच्छी जमती आम क्रीड़ा क्षेत्र करुचु बोली कहीचु। जितकी ओडिशा रो झियो माने अछंती बाहरे बहुत फेमस होचंती किंतु आम ओडिशा रो हेकी भी आम जानी पारुनु कि लोक भी बहुत जानी नहांती। तो एथरो आम खोजी खोजी आम पटु चेष्टा करिकी 13 जन को बाहर करिचु जहांकु आम रिप्रेजेंट करिबो स्टेज रे तांको विषय रे जणेइबु लोकंकु से को फील्ड रे एक्सेल करिछंती फेमस हेचंती ओडिसा रे बाहरे नेशनल इंटरनेशनल लेवल रे से विषय रे जणेइबु। आ हमर नेक्स्ट मेन थीम होची संबलपुरी साड़ी को पहुंची छी। तार कलर कॉम्बिनेशन कोन होबा दरकार, तार मेजर कलर कॉम्बिनेशन कोन, सेई विषय रे डिटेल्स रे आमे जणेबाकु चेष्टा करिबु। बेसी आइटम करिनु 9 कि 10 साड़ी नेइछु बिकॉज ओडिशा रो साड़ी माने एत्ते फेमस आउ एत्ते प्रकार रो अछि कि आम पई बहुत कष्ट हो गला कि आमे को साड़ीटा बाछिबू आउ कोटा देखेबू। आमे 9-10 साड़ी बाछिछु सेटा जोटा कि लोकंकु जणेइबू कि जो साड़ी आपण माने पिंधु चंती सेही साड़ी रो महत्व होछि एइटा आउ एइटा एइटु आसीछि। आपण जदि देखिबे सबु साड़ी रो आविर्भाव आम जगन्नाथ संस्कृति रो हेछि तो सेटा आमे टिके जणेबाकु चेष्टा करू। धन्यवाद।
राउरकेला सहरर अन्यतम नाट्य संस्था जननाट्य मंच और बाजीराउत शिक्षा निकेतनर मिलित आनुकूल्य विश्व नाट्य दिवस विद्यालय परिसर में पालित हो जाए। विद्यालय प्रधान शिक्षयित्री सौदामिनी मुदालिंग सभापतित्व में आयोजित एक कार्यक्रम सांबादिक तथा कवि कुंज बिहारी राउत मुख्य अतिथि, जननाट्य मंचर साधारण संपादक आर्ततरण महापात्र मुख्य वक्ता रूपे जोगदे विश्व नाट्य दिवस पालन संपर्क में आलोचना करते। मुख्य अतिथि श्री राउत तांको वक्तव्य में कहले जे आज मंच नाटक समय सहित ताल दे ओडिया नाटक आपणार स्वर परिवर्तन करिछि। ए पृथ्वी हेउछि गोटे रंगमंच और आमे समस्ते हेउछु गोटे गोटे कलाकार बोली सभापति सुश्री मुदाली कहिथिले। एतरे धन्यवाद देथिले वरिष्ठ शिक्षयित्री सुजाता बारिक। छात्र छात्री माने नाटक संपर्क में प्रश्नर सठिक उत्तर देथिबारु तांको अतिथि माने पुरस्कृत करिथिले। एहि सभारे सहयोग करिथिले विद्यालय शिक्षक अक्षय कुमार दास, रश्मिता सामल, जितेंद्र चौधरी, सुनीता महापात्र प्रमुख। गतकाली भुवनेश्वरु राउरकेला आसुथिबा प्रभा यात्रीबाही बस जातीय राजपथरे दुर्घटना हेबा द्वारा बहु यात्री आहत होई राउरकेला जेपी हॉस्पिटल ले चिकित्सित होउछन्ती। एही खबर मिलिबा परे सुंदरगढ़ सांसद तथा संसदीय प्रतिरक्षा कमिटी अध्यक्ष ज्वेल ओराम आहतमानंकु हॉस्पिटल ले भेटिबा सहित सेमानंकर स्वास्थ्य विषयरे डाक्टरंक सहित कथाबार्ता करथिले। एहा सहित चिकित्सितंकु समस्त प्रकार सहायता करिबा पई प्रतिश्रुति देखते। ए दुर्घटना अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण बोली से प्रकाश करते। ज्वेल ओराम सहित बीजेपी जिला सभानेत्री लतिका पटनायक, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति कार्यकारिणी सदस्य पूर्णिमा केरकेटा प्रमुख मध्य हॉस्पिटल जाते। नाट्य अनुष्ठान संपर्क पक्षरु विश्व नाट्य महोत्सव उपलक्षे आलोचना चक्र और शोभायात्रा आयोजित हो जाए। सोमवार दिन प्रथमे संपर्क एवं एकत्र अनुष्ठान पक्षरु मिलित भावे आयोजित एक पदयात्रा सेक्टर 5 माउसीमा मंदिर निकटर बाहरी सिविक सेंटर पर्यंत जाइथिला। एथरे राउरकेला सहरर विभिन्न नाट्य व्यक्तित्व माने जोगदे नृत्य और गीत आदि प्रदर्शन करिथिले। यहाँ पर सिविक सेंटर ठारे युव प्रतिभा और मंच नाटक शीर्षक एक आलोचना चक्र अनुष्ठित होता। एथरे आलोचक भावे प्रोफेसर समर मुदाली, प्रोफेसर और नाट्य लेखक संजय हाथी समेत सुबोध पटनायक और कवि राजीव पाणी प्रमुख जोगदे। एथरे विभिन्न विद्यालय और महाविद्यालय छात्र छात्री एवं नाट्य व्यक्तित्व माने जोगदे। गजानन वैरायटी स्टोर, ए हाउस ऑफ रेडीमेड गारमेंट, टेक्सटाइल एंड साड़ीज, जेंट्स, लेडीज व किड्स का फैमिली फैशन स्टोर। जेंट्स और लेडीज के रेडीमेड गारमेंट्स में आपको चाहिए जो गजानन वैरायटी स्टोर में सब है वो। महिलाओं के लिए ब्राइडल साड़ी, लहंगा, सिल्क एंड फैंसी कॉटन संबलपुरी साड़ियाँ ही साड़ियाँ एवं सलवार सूट का लेटेस्ट कलेक्शन। रेमंड, सियाराम, अरविंद जैसी प्रसिद्ध कंपनियों की सूटिंग शर्टिंग, केलर, लोमेन, इंटेग्रिटी, ड्यूक, क्लासिक पोलो, जॉकी आदि कंपनियों के मेंस वेयर, लेडीज वियर, बॉयज, गर्ल्स एंड किड्स पार्टी वियर का सुपर कलेक्शन। याद रखे, हमारी कोई ब्रांच नहीं है, ओनली एंड ओनली गजानन वैरायटी स्टोर, पावर हाउस रोड, राउरकेला। मोबाइल नंबर। राउरकेला सहरर सिविक सेंटर ठारे संपर्क अनुष्ठान पक्षरु 23 तारिखरु चलेथिबा जातीय नाट्य महोत्सव उद्यापित हो जाइछि। यह अवसर में प्रथमे मधुसूदन शिक्षा निवास छात्र छात्री मानंक द्वारा भास्कर महापात्र रचना और सुरेन्द्र पाढ़ी निर्देशन शिशु नाटक जंगल गणतंत्र प्रदर्शित होता। आज विश्वनाट्य दिवस अवसर में संपर्क राउरकेला जातीय नाटक महोत्सव अंतिम दिन में एक
रंगारंग कार्यक्रम हाथ को नहीं आमर राउरकेला स्टील प्लांट जे निर्देशक अच्छा श्रीजुक्त भौमिक सार से मुख्य अतिथि भाव योगदान करते सुदूर दिल्ली रु संगीत नाटक एकाडेमी उपमा उपसचिव से मध्य आसी पहुँचे संपर्क सम्मान सम्मानित कराइला भौमिक सार को आमर नाट्यबंधु सम्मान सम्मानित कराइला एवं परे परे मधुसूदन शिक्षा निवास पिला माने जंगल गणतंत्र नाटक मंचस्थ करते परे परे नाटक हनुआ का बेटा यूनिटी मालांच चौबीस प्रगणा कलकटार मंच कलाकार माने मंचस्थ करते उद्यापनी संध्यार शेष नाटक थिला हनुआ का बेटा। ए नाटक माध्यम रे दिन मजुरिया कार्य सहित सेमानकर सामाजिक समस्या संपर्क रे वार्ता दे जाइथिला। कोलकातार 24 प्रगणा जिलार यूनिट मालांच संस्था द्वारा मंचस्थ ही नाटक को दर्शक माने उपभोग करथिले। ए अवसर रे आरएसपी भारप्राप्त निर्देशक को नाट्य बंधु सम्मान रे सम्मानित करा जाइथिला। नमस्कार, मैं सुमन कुमार हूं, उप सचिव हूँ संगीत नाटक अकादमी दिल्ली में। अब संसार में पहले जितने आबादी थी उस आबादी से देखें तो रंगमंच जो है उसका स्वरूप बहुत बड़ा हुआ है, बहुत प्रयोगशील है और बहुत फैला हुआ है। ये अलग बात है कि इसका दिखना कम है क्योंकि ये अभी भी अपने पुरातन रूप में चल रहा है, यानी अपनी देह के भरोसे चल रहा है, यानी अपनी जो जैविक ऑर्गेनिक बॉडी है उसके भरोसे चल रहा है, ना कि किसी दूसरे प्रचारित होने वाले माध्यमों की तरह चल रहा है जो कि सबसे ज़्यादा हावी है। कमर्शियल माध्यमों के ज़रिए नहीं चल रहा है रंगमंच, ये अपने समाज अपने करीबी लोगों के बीच चल रहा है और दुनिया भर में स्कूलों में पता नहीं कहाँ कहाँ रंगमंच अपनी हॉस्पिटल में भी सेवाएँ दे रहा है, लोगों को थेरेपी दे रहा है, ड्रामा थेरेपी दे रहा है, उनके अंदर जो इमोशनल गांठें हैं उसको तोड़ रहा है। युवाओं को जब ज़रूरत पड़ती है इस विधा में अपनी प्रतिभा दिखाने की तब वो रंगमंच में आकर के सीखते हैं फिर से जिंदा होना और फिर से ज़िंदा होकर के फिल्मों में अपनी भूमिका निभाते हैं, यात्राओं में अपनी भूमिका निभाते हैं, उसके बाद जो टेलीविज़न में अपनी भूमिका निभाते हैं। तो ये उन सब कमर्शियल इंडस्ट्री के लिए रंगमंच एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म पूरी दुनिया में आज भी बना हुआ है। सिटी इंग्लिश स्कूल एफिलिएटेड टू ICSE न्यू दिल्ली। नाउ एडमिशन ओपन फॉर प्ले ग्रुप नर्सरी LKG, UKG एंड स्टैंडर्ड 1 ऑनवर्ड। सिटी इंग्लिश स्कूल हैव क्वालिफाइड एक्सपीरियंस एंड केयरिंग टीचर्स, फुल्ली इक्विप्ड ऑडियो विजुअल लैब्स, वेल इक्विप्ड कंप्यूटर लैब्स, रेगुलर को करिकुलर एंड एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज, आउटडोर विजिट्स एंड सोशल एक्टिविटीज, स्पेशियस एंड एयरी क्लासरूम। कॉन्टैक्ट फॉर एडमिशन एंड डिटेल्स सिटी इंग्लिश स्कूल नियर राउरकेला रेलवे स्टेशन राउरकेला। कॉन्टैक्ट नंबर 9337400865 and City English School, Gandhinagar Sector E, Banda Munda. City English School, AM 12 and 13, Basanti Colony, Raurkela. Contact number 933-7400-865 and 98612-56400. निखिल भारत बंग साहित्य सम्मेलनर राउरकेला शाखार मासिकिया अधिवेशन सहरर कोयलनगर ठारे आयोजित हो जाइछि। सम्मेलनर राउरकेला शाखार संपादक दिलीप कुमार भुईंक अध्यक्षतारे होइथिबा एही कार्यक्रमरे नाटक संगीत ओ कविता आदि प्रदर्शित होइथिला। एथरे छवि दास ओ अतीश सरकार संगीत परिवेषण करथिले। पीके दस्तीदार, सुचिस्मिता विश्वास ओ आलोक बानर्जी एवं पल्लव चाटर्जी प्रमुख
कविता पाठ करते अवसर में विभिन्न सांगठनिक आलोचना सहित सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित होता। राउरकेला इस्पात कारखाना पक्षर चली स्वच्छता पक्ष पालन मार्च 16 तारीख रु 31 तारीख पर्यंत चलुवा यह पक्ष अंतर्गत विभिन्न सचेतनता कार्यक्रम आयोजित होछि। एक क्रम एकक व्यवहार प्लास्टिक उपरे निषेधादेश स्वतंत्र ध्यान दि जाए आरएसपी जनस्वास्थ्य विभाग डेप्युटी सीएमओ डाक्टर दीपा लाभांगरे नेतृत्व में सेक्टर 9 अंचल में पथप्रांत नाटक प्रदर्शित हो जाए। विश्व नाटक दिवस पालन अवसर में होता यह कार्यक्रम मध्यम स्वच्छता संपर्कित बार्ता दि जाता। हर साल जैसे आरएसपी की तरफ से हम लोग स्वच्छता पखवाड़ा मनाते हैं, वैसे ही इस साल भी 16 से 31 मार्च के बीच में हम लोग ये स्वच्छता पखवाड़ा मना रहे हैं। इसमें हम लोग क्या करें कि अलग अलग बस्ती एरिया में, मार्केट एरिया में हम लोग ये स्वच्छता का मैसेज दे रहे हैं नुक्कड़ नाटक के द्वारा। तो इसमें हम लोग सबसे मेन हमारा है कि से नो टू सिंगल यूज़ प्लास्टिक। मोदी जी ने जो अभी जून 2022 से सिंगल यूज़ प्लास्टिक, मतलब एक बार जो आप प्लास्टिक यूज़ करके थ्रो कर देते ऐसी सभी चीज़ों पे बैन लगाया है। तो हम लोग एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न हमारा ये कर्तव्य है कि जो मोदी जी ने हमारे सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर बैन लगाया है उसको भी हम लोग फॉलो करें। तो यही मैसेज हमारे नुक्कड़ नाटक द्वारा हम गली गली में दे रहे हैं हमारे स्वच्छता पक्ष। हमें आज बहुत खुशी अच्छु आम संगे राउरकेला स्टील प्लांट रो डीजीएम दीपा मैडम उपस्थित अच्छा, डॉक्टर दीपा मैडम आम सहित उपस्थित अच्छा। आम सेक्टर 9 रे 9टा बेलू प्रोग्राम आरंभ करछु। आम सहित बस्ती वाला आमर ये डाइपोस गाँव रहा बस्ती भाई भाई आम सहित जोड़ी होती कार्यक्रम को आगे बढ़ई आशा करूँ ये प्रोग्राम चलू। आम दुई वर्ष है प्रोग्राम चलेचु आरएसपी डायरेक्ट तत्वधान में प्रोग्राम चलती भाई मैंने उपस्थित अच्छा आपण मैंने देखुवे। आम नेशन टीवी को धन्यवाद दूचु से प्रत्येक समय आम सागर उपस्थित अच्छा और आम प्रत्येक कार्यक्रम को ये समाज में से खुलासा करुँचे आपण मैंने जागरण गोटे जागरण तैयार कर समाज आखि जो बंद हो पड़ी स्वच्छता प्रति से प्रकार दिग्दर्शन आमको देखा थवर आम नेशन टीवी को बहुत बहुत धन्यवाद दूचु।